Good morning students. Today we will discuss chapter number 53, that is waterfalls, means ki journey. So now let's start. Waterfalls present a very picturesque sight, means कि picturesque का meaning क्या होता है? यूनिक. इसका मीनिंग क्या होता है? यूनिक. ओके. वाटरफॉल्स प्रेजेंट अ वेरी पिक्चरेस्क साइट, मीन्स कि झरने बहुत ही मनोरम स्थल प्रस्तुत करते हैं. वेयर आर दे लोकेटेड? अब ये क्वेश्चन पुट कर रहे हैं कि ये कहाँ स्थित है. ओके. वन हैज़ बीन डन फॉर यू, मीन्स कि एक जो है आपके लिए कर दिया है. मीन्स कि फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके एग्ज़ाम्पल के लिए एक जो है इन्होंने कंप्लीट कर दिया है और आगे जो है आपको खुद कंप्लीट करने हैं. ओके. यहाँ पे क्या है? वाटरफॉल मीन्स कि झरने का नेम गिवन है एंड प्लेस, जहाँ पे ये झरना है उस प्लेस का नेम भी गिवन है. फर्स्ट वन इज़ कास्केड. प्लेस क्या है? मीन्स कि जो कास्केड वाटरफॉल है वो कहाँ पे स्थित है? कैलिफोर्निया में. ओके. नेक्स्ट वन इज़ नाइगरा. ये नाइगरा जो वाटरफॉल है ये कहाँ पे लोकेटेड है? मीन्स कहाँ पे है ये? कनाडा में. ठीक है, कनाडा में है ये. नेक्स्ट वन इज़ नोहो कलिकाई. ये कहाँ पे है? मेघालय में है. नेक्स्ट वन इज़ जोग वाटरफॉल. जोग वाटरफॉल कहाँ पे है? कर्नाटका में. ओके. नेक्स्ट वन इज़ कैटरेक्ट. कैटरेक्ट वाटरफॉल जो है वो कहाँ पे है? इंडियाना में. नेक्स्ट वन इज़ विक्टोरिया वाटरफॉल. विक्टोरिया वाटरफॉल जो है वो कहाँ पे है? जिम्बाब्वे में. ठीक है. ओके. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.